दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ सीलिंग फैन स्टेटर जिसकी सापट कट जाती है तो उसको किस तरह से चेंज किया जाता है। एक तो होता है उसको वेल्डिंग करके वापस बनाई जाती है, एक होता है उसमें चेंज करना। तो मैं आज आपको चेंज करना ही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है सीलिंग फैन। तो इसकी जो साफट है वो नीचे से कट चुकी है, तो इस कारण से ये जो बेरिंग 6201 नंबर बेरिंग है ये बहुत ही लूज़ रहता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसको किस तरह से देखो कटी हुई है। तो हमने थोड़ा स्क्रैच किया था बल्कि ये सही नहीं हुआ, तो मैं इसमें चेंज करने वाला हूँ। तो मैं किस तरह से इसमें चेंज करूँगा वो आपको मैं वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं दोस्तों आपको ये बता दूँ कि इस स्टेटर का जो सापट है वो बिल्कुल सही है। तो मैं ये निकालने वाला हूँ। तो मैं इसको किस तरह से निकालूंगा वो आप वीडियो में देखिए। तो सबसे पहले मैं इसको निकाल लेता हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि मैं हाइड्रोलिक की मदद लेने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं इस सापट को यहां से निकालने वाला हूं। तो इसको किस तरह से रखना है, तो सबसे पहले हमको ये रख लेना है यहाँ पर। तो सबसे पहले हमको ये रख लेना है, हमको फिर ये कपलिंग रख लेनी है। अब हम इसको इस तरह से रखेंगे। इस तरह से रखने के बाद हमको हाइड्रोलिक से इसको नीचे की तरफ झुकाना है। इस तरह से हमको निकाल लेना है। अब देखते हैं इसको। तो ये वाली सापट हमको चेंज करनी है, तो हम इसकी निकाल लेते हैं। इसकी भी हमको निकालना है। दोस्तों हम इसकी सापट निकालेंगे तो हमको सावधानी से निकालनी है। सबसे पहले हमको ये कनेक्शन काट लेने हैं यहाँ से। अब हमको किस तरह से इसको निकालना है मैं आपको बता देता हूँ। ये नीचे की साइड से निकलेगी तो हमको इसको इस तरह से रख लेना है। इसको इस तरह से रखने के बाद हम इस पर हाइड्रोलिक की ताकत देंगे। तो हम इससे देखिए दोस्तों ये आसानी से निकल चुकी है। अब आपको मैं बता देता हूँ कि इसको हमको सावधानी से लगानी है। तो ये तो हमने निकाली थी और ये हमने नहीं चेंज करनी है। तो ये बिल्कुल भी नहीं कटी हुई है। तो हमको ये इस सीलिंग फैन जो स्टेटर है इसमें हमको लगाना है। तो हमको इसको किस तरह से लगाना है वो भी आपको मैं बता देता हूँ। इसको इस तरह से रखना है। अब हमको उसी तरीके से हाइड्रोलिक की मदद से दबा देना है। हो जाए बस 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 बस। तो दोस्तों देखिए आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल भी अच्छे से बैठ चुकी है। अब हमको क्या करना है इसमें, हमको अब क्या करना है कनेक्शन इसमें करने हैं। तो हमने वायर जो काट दिए थे हमको जोड़ने हैं, तो हम यहाँ से ही जोड़ लेंगे और स्लिप चढ़ा देंगे। तो दोस्तों इस तरह से साफट चेंज की जाती है। और तो आपको मैं बता दूं कि ये बेरिंग देखते हैं 6201 नंबर है, तो ये बिल्कुल टाइट है। तो दोस्तों ये साफट के अंदर बिल्कुल टाइट रहना चाहिए। तो हम इसको लगा लेते हैं और कनेक्शन करते हैं। तो दोस्तों हमने इसका कनेक्शन कर लिया है। देखिए आप इस तरह से स्लिप चढ़ा लिया है। अब हम इसको फिटिंग करेंगे। सबसे पहले हमको यहाँ से बांधना है, तो हम इसको धागा बांध लेते हैं। तो हमने धागा बांध दिया है। अब हम इसकी फिटिंग करते हैं। तो इसकी फिटिंग किस तरह से करनी है, हमको सबसे पहले इस तरह से लगा लेना है नीचे की तरफ से सपोर्ट। तो पूरा बैठ चुका है। अब इसको निकालने के बाद हम इसमें मैग्नेट कड़ा लगा लेते हैं। तो एक अच्छे से बैठ चुका है। अब इसकी फिटिंग इस तरह से रखने के बाद
और बिल्कुल सेंटर में लगा लेना है। छेद भी सबसे पहले हमको दोस्तों ये छेद मिला लेना है कि ताकि पेच आसानी से लग सके। दोस्तों अब हम इसका कनेक्शन करते हैं। तो सबसे पहले कंडेंसर कैप लगा लेते हैं और कंडेंसर लगा लेते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे।